जी अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर आसिम का आज मैं आपको फेफड़ों की टीबी के बारे में बताऊंगा। फेफड़े ख़राब होने लगते हैं, खांसी बड़ी शिद्दत की आती है, सांस फूलती है, फेफड़े तबाह होने की तरफ जा रहे होते हैं, चेस्ट बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाती है, फेफड़ों की वजह से वज़न भी कम होने लगता है। फेफड़ों की के साथ खांसी होती है और उसमें ब्लड भी आता है साथ। सांस बहुत फूलती है। ये बीमारी अगली नस्ल में भी शिफ्ट हो सकती है। आज जो मैं आपको मेडिसिन बताने जा रहा हूँ, इंशाल्लाह ताला ये फेफड़ों के फंक्शन को सही भी करेगी और इसमें सांस फूलना, चेस्ट खराब होना, ब्लीडिंग आना, ये भी ठीक करेगी और अगली नस्ल में भी ये बीमारी शिफ्ट हो सकती है, तो ये उसको भी रोकेगी इंशाल्लाह ताला। दवाई बताने से पहले मेरी वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा, करवा भी दीजिएगा। बहुत शुक्रिया आपका। दवाई नोट कर लें आप। कार्सिनोसम 1 ml, ये आपने 5 कतरे पहले दिन पीने हैं। दूसरे दिन आपने ट्यूबरकुलोनियम 1 ml, इसके 5 कतरे दूसरे दिन पीने हैं। तीसरे दिन आपने फास्फोरस 1 ml, 5 कतरे तीसरे दिन आपने पानी के साथ इसको भी पीना है। चौथे दिन आपने आर्सेनिकम एल्बम 1 ml, ये आपने 5 कतरे चौथे दिन पीने हैं। और 5वें दिन से आपने ब्रायोनिया एल्बम, ये आपने 5-5 कतरे सुबह शाम 26 दिन तक पीने हैं। जब ये 1 महीना पूरा हो जाएगा तो उसके बाद आपने 5 दिन का गैप देना है। 5 दिन के बाद फिर आपने दोबारा से वही रूटीन करनी है जो पहले दिन की थी आपने। कार्सिनोसम 1 ml पहले दिन, दूसरे दिन आपने ट्यूबर, तीसरे दिन फास्फोरस, चौथे दिन आर्सेनिकम एल्बम, ये सारी 1 ml में पीनी है आपने। फिर 5वें दिन से आपने ब्रायोनिया एल्बम पीनी है। ये हो गए 2 महीने की खुराक होगी। फिर आपने 5 दिन का गैप देना है और फिर तीसरे महीने से आपने दोबारा यही रूटीन दोबारा आपने जारी रखनी है। कार्सिनोसम, ट्यूबर, फास्फोरस, आर्सेनिकम एल्बम 1 ml में रोजाना की बुनियाद पर 1 दिन, फिर दूसरे दिन, फिर तीसरे दिन, फिर चौथे दिन। 5वें दिन से फिर आपने ब्रायोनिया 30 सुबह और शाम पीनी है। ये हो जाएंगे आपके 3 महीने की खुराक हो जाएगी। 3 महीने के बाद आप दोबारा टेस्ट करवाएं, इंशाल्लाह ताला आपके फेफड़े बहुत ज़बरदस्त हो जाएंगे इंशाल्लाह ताला। मेरी वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर भी दीजिएगा, करवा भी दीजिएगा। बहुत शुक्रिया आपका। डॉक्टर आसिम को इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।